ये अरे बाप रे, इतनी सारी लीची, कोई है तो नहीं? अभी एक लीची चुरा लेता हूँ। निकल निकल। अरे अरे, लीची टेबल के नीचे गिरने वाली है, ये गिरने से पहले इसे पकड़ लेता हूँ। रुक जा रुक जा। अरे ये क्या, ये मैडम तो लीची उठा रही है, मैं अभी इसके ऊपर चढ़ जाता हूँ। अभी ये लीची खाती हूँ। अरे मम्मी रे मम्मी, ये मैडम तो लीची को खा रही है। अरे मैडम, लीची को मत खाओ, इसके ऊपर मैं बैठा हुआ हूँ। अरे बाप रे, मैं तो इस मैडम के पेट में आ गया। अब मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूं? अरे हाँ, इस रास्ते से निकलता हूँ। ये अरे नहीं, मैं तो टॉयलेट सीट में गिर गया।